कुछ ऐसा करो कि रॉबिन से मेरा पीछा छूट जाए। तू एक बार नजर मिला के कह दे कि रकीब चाहिए तुझको, तेरी कसम तुझे अपनी जिंदगी से अलविदा अभी और आज कह दूंगा। तू पलट कर फिर से मेरी बाहों को तरसेगी, और ना तरसी तो अपनी मोहब्बत को मजाक कह दूंगा।